हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग मेगा पेन कैप्सूल टैबलेट के बारे में बात करने वाले हैं। ये किस काम में आती है, आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। शुरू करते हैं हम लोग है मेगा पेन कैप्सूल एमॉक्सिलिन। ये 250 mg में आती है। ये कैप्सूल सर्दी, जुखाम, बुखार, एलर्जी, फेफड़े में इन्फेक्शन, कान में इन्फेक्शन, नाक में इन्फेक्शन में दी जाने वाली ये कैप्सूल है। मार्केट में इसकी प्राइस 70 रुपये है। मार्केट में लेते समय इसकी एक्सपायरी ज़रूर ध्यान दें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए आप लोग।